हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल सिंपल रेसिपी विद सीमा। आज मैं लेके आई हूँ कुछ इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक। ये घर में सबको प्रोटेक्ट करेगा इस पेंडेमिक में। ये ड्रिंक काफ़ी हेल्दी है। ये ड्रिंक हमें सुबह शाम अपनी फैमिली मेम्बर्स को देनी चाहिए। इसके लिए हमें चाहिए एक सॉस पैन, उसमें मैं डालूँगी 1.5 ग्लास पानी। पानी में जैसे ही बॉयल आएगा मैं इसमें ऐड करूँगी 1 टुकड़ा अदरक का, 1 टुकड़ा हल्दी का, ये कच्ची हल्दी है, मैंने छिलके काटी है, 1 लेमन जिसका मैंने छिलका लिया है, 1 टुकड़ा दालचीनी, 4 लौंग और 4 काली मिर्च और थोड़ी सी तुलसी के पत्ते। ये सब मैं पानी में डाल दूँगी। अब मैं इसमें ऐड करूँगी आधी चम्मच चाय पत्ती। जो भी चाय पत्ती आप घर में यूज़ करते हैं वो आप डाल सकते हैं और इसको मैं 5 मिनट हाई फ्लेम में कुक करूँगी। इसमें अब अच्छा सा बॉयल आ गया है। अब मैं इसे स्ट्रेनर की हेल्प से छान लूँगी। इसे 5 मिनट हाई फ्लेम में पकाना है। मैंने इसे स्ट्रेनर की मदद से छान लिया है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी 1 चम्मच हनी। हनी मैं इसमें अच्छा से मिला रही हूँ। अब मैं इसमें ऐड करूँगी आधा नींबू का रस। ये काफ़ी हेल्दी ड्रिंक है। ये आप बच्चे बड़े घर में सबको दीजिए। ये काफ़ी उनकी हेल्प करेगी इम्यूनिटी बढ़ाने में। मैं अब ये सर्व कर रही हूँ। ये गरम गरम पीने में ही मेरी इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक रेडी है अब सर्व के लिए। ये ड्रिंक आप अपने घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मैं ऐसी अच्छी रेसिपी लेके आपसे मिलती रहूँगी। स्टे फिट, स्टे हेल्दी, बी सेफ, बाय।